हेलो मिस्टर ललन, आपका फोन की घंटी तब से बज रही है। जल्द से जल्द अपना फोन उठा लीजिए। मिस्टर ललन, आपको कोई दिल से याद किया है। प्लीज ललन जी, अपना कीमती समय निकाल कर अपना फोन उठा लीजिए। मिस्टर ललन, प्लीज पिकअप द फोन। ललन जी, आप कहाँ पे हो? कोई आपसे जरूरी बात करना चाहता है। आपका फोन बहुत देर से बज रहा है ललन जी, कृपया करके जल्द से जल्द अपना फोन उठा लीजिए। फोन उठा लीजिए।